बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ और दुआ करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से हों। दुआ करती हूँ कि हमारे मुल्क में जो हालात चल रहे हैं उसमें अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। मेरे उन व्यूवर्स का और सब्सक्राइबर्स का बहुत बहुत ज़्यादा शुक्रिया जो अपना स्पेशल टाइम निकाल के मेरी वीडियो को देखते हैं, लाइक करते हैं और कमेंट करते हैं। इंशाल्लाह आप लोगों की सपोर्ट से ही मैंने ग्रो करना है और आगे भी इंशाल्लाह अच्छी अच्छी वीडियोज़ आप लोगों को देखने के लिए मिलती रहेंगी। आज हम बना रहे हैं बहुत ही आसान सी और 2 मिनट में बनने वाली रेसिपी, जो कि है चोको लावा केक। ये 2 मिनट में बनने वाली रेसिपी है। इसको बच्चे भी बना सकते हैं और आप लोग भी जब भी दिल करे इसको बना के खा सकते हैं। आइए अब अपने इंग्रेडिएंट्स की जानब चलते हैं। 6 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल यूज़ करेंगे, 2 टेबलस्पून कोको पाउडर, 6 टेबलस्पून मैदा, 6 टेबलस्पून पिसी हुई चीनी, 6 टेबलस्पून हम इसमें दूध यूज़ करेंगे, हाफ़ टी स्पून बेकिंग पाउडर और हस्बे ज़रूरत हम कोई भी मिल्क चॉकलेट लेंगे, वो डेयरी मिल्क हो सकती है या कोई भी आप अपनी पसंद की लेके उसमें ऐड कर सकते हैं। अब हम एक बॉल लेंगे और सारी चीज़ें उसमें ऐड करके मिक्सचर तैयार कर लेंगे। मैदा, शुगर, बेकिंग पाउडर। अब हम पहले इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें दूध ऐड करेंगे, इसमें कुकिंग ऑयल डालेंगे। बैटर बनाने के बाद अगर आप लोगों को बैटर ज़्यादा थिक लगे तो आप लोग उसमें दूध और भी ऐड कर सकते हैं। देखिए व्यूअर्स, हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके अपना बैटर रेडी कर लिया है और इसकी कंसिस्टेंसी ये वाली होनी चाहिए। अब हम इस बैटर को मग्स में ऐड करेंगे। अब हम इसमें चॉकलेट ऐड करेंगे। हम पहले अपने माइक्रोवेव की टाइमिंग 1.5 मिनट पे सेट कर लेंगे। अब हम इसमें अपने मग्स रख देंगे और ओवन स्टार्ट कर देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा चोको लावा मग केक बनके रेडी हो चुका है। आप लोग मेरी रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, इंशाल्लाह आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी करें और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। थैंक यू।